गाइस, यह लड़का हीरे को तरबूज में लगाकर लड़की को दे देता है और वह लड़की तरबूज को अपने पेंट में छुपा लेती है और वह वहां से जाने लगती है। तभी उन्हें पुलिस वाला रोकता है और बोलता है, कहाँ जा रहे हो तुम लोग? तो मैं पता नहीं क्या यहाँ बहुत सारे हीरो की चोरी हुई है, इसलिए नाकाबंदी है, चलो चेकिंग कर आओ। तो लड़का बोलता है, सच चेकिंग कराने की क्या जरूरत है, हम तो बस यही जा रहे हैं। तो वह पुलिस वाला उस लड़की को बोलता है, यह तुम्हारे पीछे क्या है? तो लड़की बोलती है, सर शर्म नहीं आती क्या आपको? यह बोलते वक्त गाइस आगे देख करके तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप भी इंडियन आर्मी को सच्चे दिल से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक करके कमेंट में जय हिंद जरूर से लिख देना गाइस। तभी वहां पर फीमेल पुलिस वाली आकर उस लड़की के हीरे निकाल लेती है।